अब ट्रेडिशनल स्टीम लेना छोड़ो और स्विच करो स्मार्ट स्किन केयर पर। यह है नेक्स्ट लेवल फेशियल स्टीमर विद नैनो आयोनिक स्टीम टेक्नोलॉजी, जो स्किन को डीपली क्लेंस और हाइड्रेट करता है बिना किसी बर्न या इरिटेशन के। बस पानी डालो, स्विच ऑन करो और अल्ट्रा फाइन स्टीम एंजॉय करो। ये ब्लैकहेड्स और क्लॉक पोर्स जेंटली क्लियर करता है, प्लस साइनस या कंजेशन के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल है। बोनस, इसमें अरोमा डिफ्यूज़र ट्रे भी है। अपना फेवरेट बाम या एसेंशियल ऑयल ऐड करो और एक रिलैक्सिंग स्पा लाइक फील लो। हेल्दी ग्लोइंग स्किन के लिए स्मार्ट स्टीमिंग ट्राई करो। कमेंट फॉर लिंक।